सिर्फ एक ट्रिक और आम सवैयाँ बन जाएंगी शाही रबड़ी सवैयाँ। अगर आप दावत या किसी भी ख़ास मौके पर ऐसा मीठा बनाना चाहते हैं जो हर किसी को पसंद आए, आज की ये वीडियो बिल्कुल मिस मत कीजिएगा। जी हाँ, आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान और इजी तरीके से रबड़ी गाढ़ी, क्रीमी और जायके से लाजवाब मीठी सवैयाँ बनाने का तरीका शेयर करने जा रही हूँ। मीठे के शौकीन ये वीडियो मिस मत करें कि ये सवैयाँ बहुत ही मज़े की बनकर रेडी होती है। जो भी एक चम्मच खाएगा वाह किए बगैर रह नहीं सकेगा। तो चलिए जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ दीन और आप देख रहे हैं दीन इकरा के खाने। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ मैंने एक कढ़ाई के अंदर 1 लीटर दूध ऐड किया है। तो दूध यहाँ मैं बाज़ार वाला इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो घर वाला भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो दूध को हम बॉयल आने तक पकाएंगे। तो जैसे ही दूध में बॉयल आना शुरू हो जाएगा तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे सवैयाँ। तो यहाँ मैं मोटे वाली सवैयाँ यूज़ कर रही हूँ। तो ये तकरीबन 1 कप के करीब हैं। सवैयों को ऐड करने के बाद हम इनको दूध के अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर इन्हें पकने के लिए रख देंगे तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए। फ्लेम को आपने मीडियम टू लो ही रखना है। धीमी आंच पर जो पककर सवैयाँ हमारी रेडी होंगी, यकीन करिए इतनी लाजवाब बनेगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगी। तो इनको हम हल्की आंच पर पकने के लिए रखते हैं। तो दूसरी तरफ यहाँ हम चीनी को कैरामलाइज़ कर लेते हैं। यहाँ मैंने 1 कप के करीब चीनी ऐड की है पैन के अंदर। तो इसको हम बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको कैरामलाइज़ कर लेंगे। जितना आपको मीठा पसंद है आप उस हिसाब से रखिएगा, कम या ज़्यादा। अगर आप ज़्यादा मीठे के शौकीन हैं तो आप बरकर कप यूज़ कीजिएगा, अगर कम ऐड करना चाहते हैं तो कम कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए माशाल्लाह चीनी हमारी कैरामलाइज़ हो चुकी है। तो इनको हम अब ज़्यादा पकाएंगे नहीं तो इसका जो कलर है वो टोटली चेंज हो जाएगा। तो इसको अब जल्दी से हम मिक्स करते जाएंगे स्पैचुला की मदद से। तो चीनी यह देखिए माशाल्लाह अच्छे से हमारी मेल्ट हो चुकी है, तो आप चेक कर सकते हैं। तो अब हम इसको जो हमने सवैयाँ पकने के लिए रखी थी उनके अंदर हम इनको ऐड कर देंगे। यहाँ देखिए माशाल्लाह सवैयाँ भी हमारी काफ़ी माशाल्लाह पक चुकी हैं। तो जो हमने चीनी कैरामलाइज़ की है वो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ याद रहे ज़रा ध्यान से ऐड कीजिएगा क्योंकि चीनी को ऐड करते साथ ही ज़रा दूध बाहर की तरफ उबल कर आता है। तो आपने ये ध्यान से ही ऐड करनी है और इनको अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेना है। अगर आप इसे ज़्यादा गाढ़ा करना चाहते हैं तो इनको मज़ीद 5 से 7 मिनट के लिए पका लें। अगर नहीं गाढ़ा करना चाहती तो इतने ही इनफ है। वैसे भी ये ठंडी होने के बाद मज़ीद गाढ़ी हो जाएंगी। तो यहाँ हम इसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। यहाँ मैंने कुछ बादाम, पिस्ता और मेवे ऐड किए हैं। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट हो आप उन्हें ऐड कर सकती हैं। तो इनको हम चलाते हुए अच्छे से ठंडा कर लेंगे। फ्लेम को यहाँ हम कर देंगे ऑफ और इसको हम चलाते हुए चम्मच को अच्छे से ठंडा कर लेंगे। सवैयों को आपने अच्छे से ठंडा करना है, इनको ज़रा भी गर्म नहीं रहने देना क्योंकि ये सवैयाँ ज़रा ठंडी चिल करके ही सर्व करेंगे तो मज़ा आएगा। तो यहाँ अच्छे से ठंडा करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ़ कप के करीब खोया। तो ये टोटल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कर दें नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो अगर आपके पास खोया अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ व्हिप क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, उसके साथ भी बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आएगा। तो खोया ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ देखें माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हमारी खोए वाली रबड़ी सवैयाँ बनकर रेडी हैं। तो चलिए जी इसे डिश आउट करते हैं। तो माशाल्लाह देखें बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही लजीज हमारी रबड़ी सवैयाँ बनकर रेडी हुई हैं। तो यहाँ हम इसके ऊपर मज़ीद ड्राई फ्रूट गार्निश करेंगे। तो यहाँ भी मैं बादाम, पिस्ता और मेवे ऐड करूँगी। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट अवेलेबल हैं आप उन्हें ऐड कर सकती हैं। तो माशाल्लाह इसकी फ़ाइनल लुक देखें कि बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कमाल की रेसिपी बनकर रेडी हुई है। अगर रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके लाजमी बताया करें कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी और आप हमारी रेसिपी कहाँ से वॉच कर रहे हैं, ताकि हम आपका दिल से शुक्रिया अदा करें। और इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें और दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। फ़ी ईमान अल्लाह।